दोस्तों हमारे हाथ में अभी ब्लूटूथ स्पीकर है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो कुछ इस प्रकार का ब्लूटूथ स्पीकर है। तो दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने इसी के बारे में बताया था कि दोस्तों ये बहुत दिन से रखा हुआ था, 6-7 महीना से, और ये ऑन नहीं हो रहा था। इसमें बैटरी हम चेंज किए, फिर ये ऑन हो गया। लेकिन इसमें जो प्रॉब्लम आया है ना, वो इसका ऑडियो का प्रॉब्लम आया है, मतलब इसमें आवाज नहीं दे रहा है। तो दोस्तों वो प्रॉब्लम आया कहाँ से है, आज मैं उसी के बारे में जानकारी दूंगा और वो प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो चलिए हम फटाफट इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के लिए यहाँ पे 2 स्क्रू आपको देखने को मिलेगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो इसको हम फटाफट यहाँ पे क्या करते हैं, इसको स्क्रू को खोलते हैं। उसके बाद में इसके अंदर का जो बोर्ड होता है, मेन बोर्ड, उसको हम आपको दिखाएंगे और उसमें देखते हैं कि आखिरकार ऑडियो नहीं दे रहा है, मतलब आवाज नहीं दे रहा है, तो वो प्रॉब्लम आया कहाँ से है। तो चलिए हम इसको फटाफट ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद अब देखते हैं इसके निकाल कर। तो देखिए इसको निकालने के बाद मुझे कुछ इस प्रकार का सीन इसमें दिखाई दिया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 2 स्क्रू यहाँ पे लगा हुआ है। तो इधर का स्क्रू खुला हुआ है और यहाँ पे एक स्क्रू पे, तो उसको निकालते हैं। फिर इसमें ये आपको स्पीकर का वायर है व्हाइट में, और रेड वाला जो बैटरी का यहाँ पे कनेक्टर है, तो यहाँ पे बैटरी कनेक्शन होगा। तो चलिए इसको निकालते हैं। निकालने के बाद इसको बोर्ड के हम देखते हैं कि प्रॉब्लम आया क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे ऑडियो आईसी फूका हुआ लग रहा है, मतलब जला हुआ दिख रहा है। तो आपको मैं थोड़ा करीब से दिखाता हूँ ताकि अच्छा तरीका से आपको भी दिखे। देखिए आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये फूका हुआ, देखिए यहाँ पे ये फूका हुआ है, ठीक है। तो 100% ये आईसी खराब है, इसके कारण ये ऑडियो आईसी खराब होने के कारण आपको आवाज पूरे स्पीकर में नहीं दे रहा है। तो इसको हमको चेंज करना होगा, ठीक है। चेंज करने के बाद, ठीक है, चेंज करने के बाद इसमें 100% आवाज आ जाएगा इस बोर्ड में, एम्पलीफायर आईसी में। तो देखिए इसमें अगर ये आपके पास नहीं है तो आप किसी खराब ब्लूटूथ स्पीकर का बोर्ड ले लीजिएगा, जैसे कि TG 113 हुआ या और है, सभी में ये रहता है। जैसा कि मेरे पास में यहाँ पे 2 ब्लूटूथ स्पीकर बोर्ड है। तो चलिए इसमें देखते हैं कहाँ पे है। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा, सामने ही आपको देखने को मिला, यहाँ पे ये ऑडियो आईसी है और ये TG 113 ब्लूटूथ स्पीकर का, तो देखिए यहाँ पे है। तो मैं क्या कहूँगा, तो दोस्तों यहाँ से निकाल कर मैं इसमें लगाऊंगा। एक चीज आपको देखना होगा, जहाँ पे देखिए इसका लगाने का तरीका मैं एक चीज आपको बता देता हूँ कि देखिए यहाँ पे एक पॉइंट बना हुआ है। देखिए यहाँ पे आपको एक पॉइंट देखने को मिलेगा और देखिए यहाँ भी आपको मिल रहा है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ से निकाल कर इस साइड में जहाँ पे पॉइंट है वहां पे रखकर फिर आपको आराम से सोल्डिंग कर देना होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको 8 लेग मिला है और यहाँ भी आपको 8 लेग देखने को मिला है आईसी में। तो आप आसानी से यहाँ पे चेंज कर लीजिएगा। चेंज करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जला हुआ था, इसके कारण मैं यहाँ पे चेंज करूंगा और चेंज करने के बाद 100% मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो चलते हैं फटाफट, आपको चेंज करके फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो चेंज करने के लिए आपके पास में हॉट गन होना चाहिए, हॉट गन से आसानी से निकल जाता है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप रिपेयर शॉप पे जाके आप इस आईसी को चेंज करवा सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट यहाँ पे चेंज करके फिर आपको दिखाता हूँ। जैसा कि आपको दिखा देता हूँ, इसमें एक हॉट गन होना चाहिए कुछ इस प्रकार का, जिससे आप आईसी आराम से निकाल सके। तो चलिए हम फटाफट निकाल कर फिर आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अच्छा तरीका से मैं यहाँ पे ऑडियो आईसी को निकाल लिया हूँ। चलिए इसको फटाफट दूसरा आईसी निकाल के दिखाते हैं। अब यहाँ पे मैं इस आईसी को निकालता हूँ और उसके बाद इसको यहाँ पे फिट करके फिर आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे कनेक्शन कर लिया हूँ, आईसी भी चेंज कर लिया हूँ। चलिए इसको हम ऑन करके देखते हैं क्या मेरा वर्क करता है या नहीं करता है। तो इसको ऑन किए, देखिए यहाँ पे ऑन हो गया। तो आपको लाइट दिखाई दे रहा होगा और यहाँ पे ब्लूटूथ मोड भी बोला है। तो कुछ इसी प्रकार से आपको इसका आईसी चेंज कर लेना होगा, ऑडियो आईसी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।